हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू बायजूस एग्जाम प्रेप, द मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव प्रिपरेशन फॉर ऑल एग्जाम्स। गाइस कम ऑन, जल्दी जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। आज हम पढ़ने वाले हैं कुछ नेम्ड रिएक्शंस जो आपके हेट्रोसाइक्लिक्स में आते हैं, हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स में हम देखते हैं। ठीक है, जल्दी जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए गाइज, जिससे कि हमें सब टॉपिक स्टार्ट कर सकें। छोटा सा टॉपिक है, आता है एग्जाम के अंदर, कभी कभी पूछ लेते हैं इनडायरेक्टली, डायरेक्टली सिलेबस में मेंशन्ड है तो हमें पढ़ना चाहिए ये टॉपिक। सो वेलकम ऑल। सो बायजूस एग्जाम प्रेप द मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव एग्जामिनेशन प्रेपरेशन ऐप फॉर ऑल एग्जाम्स एंड यू कैन कम हेयर एंड प्रिपेयर विद अस फॉर सीएसआईआर नेट। सो केमिकल साइंस के लिए, सीएसआईआर नेट केमिकल साइंस 2022 के लिए एक फाउंडेशन कोर्स स्टार्ट हो गया है जो ऑलरेडी रन कर रहा है फ्रॉम 18th ऑफ अक्टूबर। सो यू कैन स्टार्ट योर फ्री ट्रायल नाउ। So we follow our teaching methodology in which we give you 100% conceptual clarity in all topics. So step one in our method is live classes, which includes all topics by experts. Step two is quizzes covering all varieties of questions. Step three is revision and doubt classes. Step four is sectional test and PDFs for revision. And step five is the mock test and detailed analysis. And then you will be exam ready. So you can clear your CSIR NET 2022 with us. So CSIR NET Chemical Science 2022, a foundation course is there, and there are four reasons why you should take this course. Because it gives you 450 hours of free classes, doubt sessions, and for conceptual clarity. It will give you 3000 plus practice questions covering all levels of difficulties, 20 plus unit wise study modules and mind maps, and 50 plus full mock test, chapter wise mock test and PYQ mock test. So guys, come with us and prepare with our expert faculty, Amit sir, Lekanshu ma'am, and yes, I am also there, Shalu Garg. So come with us and prepare for your CSIR NET exam. So why did you choose Byju's exam prep? There are three big reasons. First is online classroom program provided by us with our top faculties. You will get comprehensive study material for all exams, and at the end you will get latest pattern test series with detailed analysis. So guys, start your preparation with online classroom program, test series, free videos, free quizzes and previous year papers. So you can download our app. You can download our app today and prepare from the comfort of your home. So you can download the app from the Google Play Store and study with us and prepare with us at Byju's exam prep. So guys, today's topic, as I told you earlier, is named reaction in heterocyclic compound, and the first named reaction is Fischer-Indole synthesis. So hamare saath jud chuke hain Neetu and Sumitra. Good afternoon Neetu, good afternoon Sumitra. Welcome you all at Byju's exam prep. So let's start the topic Fischer-Indole synthesis. छोटा सा ही टॉपिक है, ज्यादा कुछ समझ इसमें नहीं है कि आपको क्या करना है। आपको आपको रिएक्शन पहचानने आना चाहिए, उसके बाद इसकी मैकेनिज्म आनी चाहिए, एंड हम कुछ एग्जांपल्स देखेंगे जो आपको हेल्प करेंगे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने में और आपको कॉन्सेप्ट को समझने में। सो लेट्स स्टार्ट। ओके, सो फिशर इंडोल सिंथेसिस, एज द नेम सजेस्ट इंडोल, मतलब फिशर नाम के एक साइंटिस्ट ने कोई सिंथेसिस, एक मेथड, एक रूट पकड़ा इंडोल को सिंथेसाइज करने का। अब इंडोल क्या होता है पहले तो वो देख लेते हैं। इंडोल एक हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड है जिसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है। देखिए आपकी स्क्रीन पे विजिबल है, ठीक है, ये आपका क्या है, दो रिंग्स हैं जिनको फ्यूज कर दिया गया है, ठीक है। दो रिंग कौन सी है, अगर मैं इस वाले पोर्शन को देखूं, एक मिनट, ये वाला पोर्शन अगर मैं देखूं, ये आप देख सकते हैं, तो ये पोर्शन क्या है, बेंजीन रिंग, ठीक है, और इसकी दूसरी वाली रिंग क्या है, आपकी पायरोल रिंग, ठीक है। तो इन दोनों रिंग्स को फ्यूज कर दिया गया, और फ्यूज करने के बाद आपको ये पूरा क्या मिलता है, आपको इंडोल, ठीक है। तो एक एक इसके अंदर आपकी क्या है, हेट्रो एटम प्रेजेंट है, इसी वजह से इसको क्या कहते हैं, हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड हम कहते हैं इसे, और इसको एक दूसरे नाम से भी बोल सकते हैं, बेंजो पायरोल, ठीक है।
बेंजोपायरल हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड होता है ये आपका, और ये आपका मिलके बना है बेंजीन एंड आपका पायरोल से। ठीक है, अब इसमें नंबरिंग करनी है हमें। ये नंबरिंग इस वजह से जरूरी है क्योंकि हमें ये पता होना चाहिए कि इसमें कौन सा रिएक्शन, जैसे हम इलेक्ट्रोसाइक्लिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस कर रहे हैं इसमें करेंगे। एरोमेटिक सिस्टम है, अब देखते हैं एरोमेटिक कैसा है, कि क्यों है और क्या रीजंस हैं ये। तो अगर सिस्टम के ऊपर कभी रिएक्शंस हो रहे हैं, इलेक्ट्रो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो रहे हैं, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, तो किस पोजीशन पे होनी चाहिए? आपके पास कितनी पोजीशन अवेलेबल है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 पोजीशन अवेलेबल है, आपको किस पोजीशन पे करना है। सो हम नंबरिंग देना स्टार्ट करते हैं। हम पहले, मैं एक बार यहाँ पे फिर से ड्रॉ कर देती हूँ, फिर हम नंबर इसको देंगे। तो गाइज ये है हमारी इंडोल सिस्टम, ठीक है, ये हमारा इंडोल सिस्टम है। और अब मैं इसको नंबरिंग दे देती हूँ, मैं इसको एक डिफरेंट कलर से शो कर देती हूँ जिससे कि आपको नंबर दिख जाए अच्छे तरीके से। ठीक है गाइज, नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, 4, 5, 6 एंड 7। सो आपने नंबर देख लिए हैं कि कैसे अब हेट्रो, ऐसा रूल होता है कि जो आपका हेट्रो एटम होता है उसे हमेशा नंबर 1 देते हैं। जो आपका उसके फिर साइकिल आपकी इस तरीके से चलती है कि आपका जो स्मॉलर रिंग है उसकी तरफ से नंबर आपका चलते चले जाए। ठीक है, और ऐसा भी कह सकते हैं कि आपका जो नंबर है ना सेकेंड, उसके बाद जो नंबरिंग है आपकी जंक्शन पे ना, यहाँ पे देख रहे हैं आप जंक्शन है, तो इस जंक्शन को हम नंबर नहीं देते हैं, इसी वजह से हमने अपना नंबर यहाँ से आपका आपका एंटी क्लॉकवाइज मैनर में हमने दिया है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7। ठीक है, अब इसमें जो इलेक्ट्रोफिलिक जो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस होती है वो मेजरली होती है थर्ड पोजीशन पे, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस जो होती हैं आपकी थर्ड पोजीशन पर प्रेफरेबली होती हैं। अगर वो पोजीशन ब्लॉक्ड है तो फिर होंगी आपकी पोजीशन नंबर सेकंड पे, अगर आपकी सेकंड और थर्ड पोजीशन दोनों ब्लॉक हैं तो फिर होगी आपकी नंबर 6 पे। ठीक है, सो फर्स्ट प्रेफरेंस थर्ड को दी जाती है, देन सेकेंड को दी जाती है, देन सिक्स को दी जाती है फॉर ESR, मतलब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस के लिए गाइस। ठीक है, तो ये हमारा हो गया इंडोल सिस्टम। देखते हैं कि ये एरोमेटिक क्यों है, लेट मी ड्रॉ इट वंस अगेन जिससे कि ना चीजें क्लियर हो। ठीक है गाइस, तो ये हो रहा हमारा इंडोल सिस्टम है। अच्छा, अब कंडीशंस क्या आती है एरोमेटिसिटी की, कि आपका सिस्टम पहले तो सारे के सारा प्लेनर होना चाहिए। तो आप देखिए हर एक कार्बन क्या है, sp2 हाइब्रिडाइज्ड है, sp2 sp2 sp2, तो आप देख सकते हैं पूरा सिस्टम क्या है, sp2 हाइब्रिडाइज्ड है। ठीक है, sp2 हाइब्रिडाइज्ड है जिसकी वजह से सिस्टम क्या है, प्लेनर है। अच्छा, अब चेक करते हैं हम इसमें कंप्लीट डिलोकलाइजेशन ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन्स हो रहा है कि नहीं हो रहा। अब देखिए आप इसको देखने के लिए आपको क्या चाहिए, कि आपका सिस्टम मोनोसाइक्लिक हो। मोनोसाइक्लिक पहले चेक कर लेते हैं, मोनोसाइक्लिक है या नहीं है। ये देखिए अगर हम पेरीफेरी को चेक करें, पेरीफेरी को चेक करें, तो ऑब्वियसली पेरीफेरी पे ये सिस्टम क्या है, मोनोसाइक्लिक है, क्योंकि इस ब्रिज की वजह से कोई हिंड्रेंस नहीं आ रही है डीलोकलाइजेशन को लेकर। आपका एक पी ऑर्बिटल यहाँ पे होगा, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, यहाँ पे, इस तरीके से आपका जो पी ऑर्बिटल्स होंगे, और नाइट्रोजन के ऊपर भी एक पी ऑर्बिटल होने वाला है वेकेंट, तो जिसकी वजह से कंप्लीट डिलोकलाइजेशन हो रही है कहाँ पर, पेरीफेरी पे ऐसे करके हो रही है। इस वजह से इसे हम क्या कहेंगे, मोनोसाइक्लिक कह सकते हैं। ठीक है, मोनोसाइक्लिक है, प्लेनर है, कंप्लीट डिलोकलाइजेशन हो रही है पाई इलेक्ट्रॉन की। अब हम देखते हैं ये 4n+2 पाई इलेक्ट्रॉन रूल फॉलो करता है या नहीं। 4n+2 पाई इलेक्ट्रॉन रूल, इसका मतलब अगर एन की वैल्यू 1 आती है तो आपको 6 चाहिए पाई इलेक्ट्रॉन, एन अगर 0 होता है आपका तो आपके 2 पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, और अगर आपका N2 होता है तो आपके हो जाएंगे 4 2 8 + 2 10, 10 पाई इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे। ठीक है, 10 पाई इलेक्ट्रॉन्स का मतलब क्या हो गया, 5 पाई बॉन्ड, यहाँ पे 3 पाई बॉन्ड, यहाँ पे 1 पाई बॉन्ड। तो हम पाई बॉन्ड चेक कर लेते हैं, पहले तो हम देखें, एक तो पाई बॉन्ड ये रहा 1 2 3 4, 4 पाई बॉन्ड है। आप सोचेंगे कि नहीं ये तो नहीं कर रहा, बट ये लोन पेयर भी तो है नाइट्रोजन के ऊपर जो कि आपका पी ऑर्बिटल में प्रेजेंट है, तो ये लोन पेयर होने की वजह से क्या है, ये पाई ऑर्बिटल मतलब पाई बॉन्ड ना होने की वजह से भी, लेकिन ये पी ऑर्बिटल में क्योंकि प्रेजेंट है तो ये क्या करेगा, डीलोकलाइजेशन करेगा। तो ये क्या करेगा, 10 इलेक्ट्रॉन की तरह बिहेव करवाएगा सिस्टम को, 2 इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे, 2 इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे, 2 यहाँ पे, 2 यहाँ पे, 8 एंड 9 10,
सो 10 पाई इलेक्ट्रॉन की तरह ये बिहेव कर रहा है, और जिसका मतलब ये क्या है, 4n+2 रूल भी फॉलो कर रहा है, हकल का ये वाला रूल भी फॉलो कर रहा है, इसका मतलब ये इंडोल क्या हो गया, एरोमेटिक हो गया है। ठीक है, तो इंडोल क्या होता है आपका, एरोमेटिक, इट गिव्स यू इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ये हम जानते हैं क्यों देता है। ठीक है, और किस किस पोजिशन पे देता है, प्रेफरेबली ये थर्ड पोजिशन पे देता है, अगर थर्ड पोजिशन ब्लॉक्ड है तो सेकंड पे देता है, और अगर सेकंड और थर्ड दोनों ब्लॉक्ड है तो सिक्स्थ पोजिशन पे ये देता है। अब आते हैं अपने फिशर इंडोल सिंथेसिस पे कि ये कैसे कर सकते हैं, फिशर इंडोल सिंथेसिस को पहचानना कैसे होता है कि ये फिशर इंडोल है। ठीक है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल दिस इज द स्टेटमेंट अबाउट द सिंथेसिस रिएक्शन, अ केमिकल रिएक्शन इन विच कन्वर्जन ऑफ अराइल हाइड्राजीन, हाइड्राजीन क्या होता है आपका, NH2, NH2 क्या होता है आपका, हाइड्राजीन होता है। ठीक है, अगर मैं एक हाइड्रोजन को यहां से रिप्लेस करके यहाँ पे AR ग्रुप लगा दूं, मतलब कोई एरोमेटिक चेन है, मतलब एरोमेटिक कह लो या अराइल कह लो चेन है, ठीक है आपके, तो वो क्या बन जाता है आपका, अराइल ग्रुप बन जाता है, उसी को हम कह देते हैं अराइल हाइड्राजीन। अगर इस अराइल हाइड्राजीन का रिएक्शन हो आपका किसी भी या तो एल्डिहाइड के साथ में या कीटोन में, अब बताइए, आप कमेंट करके बताइए मुझे कि आप अगर आप एक हाइड्राजीन का रिएक्शन, हाइड्राजीन को अगर आप किसी कार्बोनिल सिस्टम के साथ रिएक्ट करवाते हैं इन द प्रेजेंस ऑफ माइल्ड एसिडिक कंडीशन, इन द प्रेजेंस ऑफ एसिडिक कंडीशन, माइल्ड होगी ज्यादा नहीं होगी, इन एसिडिक कंडीशन, तो क्या बनता है आपका, क्या बनता है आपका, हाइड्राजोन, हाइड्राजोन। ठीक है, तो डायरेक्टली वो क्या कर सकते हैं, रिएक्शन स्टार्ट करवा सकते हैं हाइड्राजीन से और एल्डिहाइड या कीटोन को लेकर, या फिर डायरेक्टली आपको वो दे सकते हैं क्या, हाइड्राजोन दे सकते हैं। तो बेसिकली जब हाइड्राजोन आपके पास हो या फिर आपके प्रिकर्सर हो उसके हाइड्राजोन के, माइल्ड एसिडिक कंडीशन हो तो रिंग क्लोजर हो जाता है, और रिंग क्लोजर होने के बाद आपको क्या मिलता है, इंडोल मिलता है। अब ये जो रिंग क्लोजर होता है आपका 3-3 सिग्मा ट्रॉपिक रिएक्शंस को फॉलो करता है, आपको आप पढ़ेंगे पेरिसाइक्लिक में, कभी पढ़ा होगा आपने कि पेरिसाइक्लिक में क्लास होती है सिग्मा ट्रॉपिक रिअरेंजमेंट की, और उसमें से एक और टाइप होती है जिसे हम कहते हैं 3-3 सिग्मा ट्रॉपिक। ठीक है, तो इसमें हम देखेंगे 3-3 सिग्मा ट्रॉपिक रिएक्शन होता है जिसकी वजह से रिंग क्लोजर हो जाता है ऑफ हाइड्राजोन। ठीक है, सो बेसिक केमिकल रिएक्शन तो उन्होंने ऐसे लिख के दी हुई है, कैसा है आपका, फिनाइल हाइड्राजोन है। ठीक है, ये आपकी फिनाइल रिंग है, ये हाइड्राजोन का पार्ट है। यहाँ पे क्या है आपका, एक कीटोन दिया हुआ है, माइल्ड एसिडिक कंडीशन ली, और क्या हो गया आपका, बन गया सब्स्टिट्यूटेड, सब्स्टिट्यूटेड इंडोल। अब ये जो फिशर इंडोल की एक प्रॉब्लम कह लो या कुछ भी कह लो, इसके साथ में ना एक चीज है कि आपको एक ये प्योर इंडोल नहीं देगा, मतलब आपको नॉर्मल इंडोल नहीं देगा, इसके अंदर सब्स्टिट्यूटेड मिलेगा आपको, अनसब्स्टिट्यूटेड नहीं मिलेगा। ठीक है, तो फिशर इंडोल के अंदर आपको सब्स्टिट्यूटेड इंडोल्स मिलते हैं। अच्छा गाइज, ठीक है, अब देखते हैं इसकी मैकेनिज्म, इसकी मैकेनिज्म क्या हो सकती है। अच्छा, मैं पहले बॉक्स ड्रॉ कर देती हूँ, अदरवाइज क्या होगा, फिर से मैं लिख दूंगी और मेरे बैक साइड में ये छुप जाएगा चेयर के पीछे, तो आप पहले देख लीजिए बॉक्स, इसके अंदर मुझे नहीं लिखना है। द मैकेनिज्म ऑफ द रिएक्शन इज शोन बिलो, आप देखते हैं कैसे, ये आपका बन गया हाइड्राजोन। ठीक है, हाइड्राजोन बनाने में तो कोई दिक्कत नहीं है सबको, एक नॉर्मली अगर मैं दिखाऊं, ये आपका क्या है, कार्बोनिल सिस्टम है, ये आपका क्या है NH2, ये आपका NH2, और माइल्ड एसिडिक कंडीशन है। ठीक है, तो क्या बन जाता है आपका, ऐसे करके NH2। ठीक है गाइस, डायरेक्टली बन जाता है हाइड्रोजन। मैकेनिज्म पर मैं यहाँ पे नहीं जा रही हूँ, आपको पता होगी कुछ ना कुछ, हम फिशर इंडोल की मैकेनिज्म देख लेते हैं कैसे होती है। ठीक है, तो ये था आपका हाइड्रोजन वाला पोर्शन, हाइड्रोजन थे यहाँ पे दो, कार्बोनिल सिस्टम था हमारा, ठीक है, और कार्बोनिल सिस्टम का हाइड्रोजन ये बन चुका है, ये क्या है आपका, फिनाइल हाइड्रोजन, फिनाइल हाइड्रोजन। ठीक है, अब देखिए क्या होता है, अब इसके अंदर हल्की सी एसिडिक कंडीशन है, एसिड क्या करेगा, यहाँ पे इसके पास लोन पेयर है, इसको प्रोटोनेट करेगा, प्रोटोनेट की वजह से यहाँ से एक हाइड्रोजन निकलेगा और ये क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा इस तरीके से। ठीक है, अब डबल बॉन्ड शिफ्ट हो गया, अब इसी पोर्शन को देखिए, यहाँ पे आपको नजर आएगा रिएक्ट क्या कहेंगे आप, प्रीकर्सर फॉर 3-3 सिग्मा ट्रॉपिक। ठीक है, देखिए कैसे 3-3 सिग्मा ट्रॉपिक आए, देखिए अगर मैं इस पोजीशन को 3 कहूँ, ये 2 हो जाएगी और ये मेरी पोजीशन हो जाएगी 1, अगेन 1 2 3। ठीक है,
तो 3-3 सिग्मा ट्रॉपिक हो गया आपका, ठीक है। अब क्या करते हैं, 3-3 सिग्मा ट्रॉपिंग है, 3-3 के बॉन्ड को आप मतलब इस तरीके से इलेक्ट्रॉन्स को मूव करिए कि 3-3 का जो बॉन्ड आपका ज्वाइन हो जाए और 1-1 का बॉन्ड टूट जाए, और जो डबल बॉन्ड कभी 3 और 2 के बीच में था अभी वो 1 और 2 के बीच में आ जाए, ठीक है। ठीक है गाइस, सो इस तरीके से आप देख सकते हैं 3-3 सिग्मा ट्रॉपिक यहाँ पे हो रहा है। अच्छा अब देखिए, अगर मैं नंबरिंग फिर से दूं, 3 2 1 1 2 3, तो 3-3 तो ज्वाइन हो गए, 1-1 ब्रेक हो गए, और जो पहले डबल बॉन्ड 3 और 2 के बीच में थे दोनों साइड में, अभी वो कहाँ आ गए, 1 एंड 2 के बीच में आ गया, ठीक है गाइस। अब देखिए 3-3 सिग्मा ट्रॉपिक होने की वजह से यहाँ पे क्या हुआ है, इस वाले स्टेप में क्या हुआ है, लॉस ऑफ एरोमेटिसिटी, जो कि एक गुड साइन नहीं है। अब इसको रीगेन करने के लिए क्या होगा, ये हाइड्रोजन यहाँ पे है, ये यहाँ से निकलेगा H प्लस के फॉर्म में, तो यहाँ नेगेटिव चार्ज छोड़ेगा, ये नेगेटिव चार्ज इस पोजीशन पे आएगा, और ये वाला बॉन्ड जो डबल बॉन्ड है पोजीशन नंबर 2 और 1 के बीच में, वो आ जाएगा नाइट्रोजन के ऊपर, ठीक है, नाइट्रोजन के ऊपर आ जाएगा। इस तरीके से बन जाएगा आपका रीगेन ऑफ, यहाँ पे हो जाएगी रीगेन ऑफ एरोमेटिसिटी, रीगेन ऑफ एरोमेटिसिटी इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। अच्छा अब आपका ये पोर्शन बन चुका है, अब क्योंकि सिस्टम के अंदर ऑलरेडी एसिड पड़ा हुआ है, यही पोजीशन है ना, यही वाला स्टेप है हमारा, इसमें ऑलरेडी एसिड पड़ा हुआ है, तो एसिड प्रोटोनेट करेगा, किसको प्रोटोनेट करेगा, आपके पास दो लोन पेयर है, इस वाले नाइट्रोजन के पास में भी लोन पेयर है, इस वाले नाइट्रोजन के पास में भी लोन पेयर है। अब मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में कि कौन सा नाइट्रोजन प्रोटोनेट हो जाएगा जल्दी से और क्यों हो जाएगा, इसका रीजन मुझे बताना है। जब तक मैं देखती हूँ कि कमेंट ऐप पे कोई कमेंट है क्या, ठीक है, ओके गाइस, तो जल्दी से मुझे बता दीजिए कि क्यों हुआ, कौन सा नाइट्रोजन पहले प्रोटोनेट होगा। तो आप देख सकते हैं आगे के स्टेप में कि ये वाला जो नाइट्रोजन है जो डबल बॉन्ड के साथ में कार्बन से अटैच्ड है, ये नाइट्रोजन आपका पहले प्रोटोनेट होगा। इसका रीजन ये है कि ये वाला जो नाइट्रोजन है मेरा, ये वाला जो नाइट्रोजन है जो मैंने अंडरलाइन किया है, इस नाइट्रोजन के लोन पेयर इन्वॉल्व हो जाएंगे कहाँ, डीलोकलाइजेशन में विद द बेंजीन रिंग, ठीक है। अब जब अवेलेबिलिटी ही नहीं है लोन पेयर की प्रोटोनेशन के लिए, तो डिफिकल्टी होगी, नहीं होगा प्रोटोनेशन। वेरियस अगर मैं इस वाले सिस्टम में देखूं, इस वाले नाइट्रोजन को देखूं, तो इसके नाइट्रोजन तो कहीं पर भी डीलोकलाइज नहीं हो सकता, ये तो लोकलाइज्ड है, इसी वजह से इसका प्रोटोनेशन पहले हो जाएगा, ठीक है। अब प्रोटोनेशन होते ही नाइट्रोजन पे क्या हो जाएगा, नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज होने की वजह से उसका एडजेसेंट जो कार्बन है जिससे वो अटैच्ड है, ये कार्बन है, ये कैसा बिहेव करेगा, इलेक्ट्रोफिलिक काम करेगा, और आपका ये वाले जब नाइट्रोजन के लोन पेयर क्या होंगे, इस पे अटैक करेंगे और रिंग क्लोजर कर देंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं रिंग क्लोजर हो गया, 1 2 3 4 5, 5 मेंबर रिंग बन चुकी है आपने देखिए। और आपका ये जो ये वाला एक नाइट्रोजन का पोर्शन था, ये NH2 के फॉर्म में बाहर आ चुका है, रिंग के बाहर आ चुका है, ठीक है। अब फिर से प्रोटोनेशन होगा क्योंकि एसिड इज प्रेजेंट, अब एसिड प्रेजेंट है तो फिर से प्रोटोनेशन होने की वजह से इस नाइट्रोजन के ऊपर क्या आ जाएगा, प्रोटोनेशन हो जाएगा इसका, और ये बन जाएगा NH3+, NH3+ बन जाएगा। अब यहां से फटाफट से एक H+ निकलेगा, अब इसका ड्राइविंग फोर्स क्या है, क्योंकि यहां से H+ जैसे ही निकलेगा NH3+ बाहर निकल जाएगा एज अमोनिया, पहला तो गैस इवॉल्व हो रही है, गैस जिस रिएक्शन में भी इवॉल्व होती है वो रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाते हैं, और एक ड्राइविंग फोर्स होती है उन रिएक्शन के लिए, बिकॉज सिस्टम फॉरवर्ड डायरेक्शन की तरफ आगे ली जाती है, प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग क्या होता है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव कर सकता है, इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो जाता है। और दूसरा ये निकल जाएगा आसानी से, पहले तो गुड लीविंग ग्रुप बन चुका है, और दूसरा जब H+ निकलेगा और साथ के साथ ही साइमल्टेनियसली अमोनिया गैस निकलेगी, तो आपका डबल बॉन्ड बनेगा, डबल बॉन्ड बनते ही क्या होगा, सिस्टम एक बार फिर से एक्सटेंडेड एरोमेटिसिटी शो कर देगा। यहाँ पर भी एरोमेटिक था लेकिन सिर्फ बेंजीन रिंग में था, मतलब सिर्फ 6 पाई इलेक्ट्रॉन्स ही डीलोकलाइज हो रहे थे, यहाँ पे क्या हो जाएगा, 10 पाई इलेक्ट्रॉन्स डीलोकलाइज होंगे और एरोमेटिसिटी एक्सटेंड हो जाएगी, इसकी वजह से भी ये रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाता है और आपका फटाफट से अमोनिया निकल जाता है, तो ये क्या बन जाता है आपका, सब्स्टिट्यूटेड इंडोल, ये बन के आपका सब्स्टिट्यूटेड इंडोल, ओके गाइस। तो ये थे सारे स्टेप्स आपके मैकेनिज्म के, पहला सिंपली आपका, अगर आपको नहीं दिया हुआ है हाइड्रोजोन तो वो हाइड्राजीन और एल्डिहाइड या कीटोन देंगे,
हाइड्राजोन बनेगा, फिर आपका थ्री थ्री क्या होगा, सिग्मा ट्रॉपिक रिएजमेंट होगा, रीगेन होगी एरोमेटिसिटी को, फिर अटैक होगा साइक्लिक साइक्लिक मैनर में जिससे कि रिंग क्लोजर हो जाए, फिर अगेन आपका आपकी एरोमेटिसिटी अगर एक्सटेंड हो रही है तो अमोनिया गैस रिलीज होगी और आपको मिल जाएगा एक सब्सटीट्यूटेड इंडोल। तो बेसिकली ये जो स्टेप्स फॉलो हुए हैं, आपके प्री कर्सर क्या है, आपका सब्सटीट्यूएंट्स क्या लिए हैं आपने, आपका सब्सट्रेट क्या है, उसके बेसिस पे इस रिएक्शन को हम कहते हैं फिशर इंडोल सिंथेसिस। ठीक है, अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं जो काफी हेल्पफुल होंगे। मैकेनिज्म आपको बार बार ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है। ये एक एग्जाम्पल है, फर्स्ट एग्जाम्पल, और ये सेकेंड एग्जाम्पल, अब देखिए कैसे हुआ। मैं बता देती हूँ कैसे करना है। तो जो डाटा है वो से देखा गया है कि जो नाइट्रोजन आपका इंडोल बनाता है, मतलब जो नाइट्रोजन आपका, एक मिनट मैं यहां दिखा देती हूँ आपको, जो नाइट्रोजन आपका आपका हाइड्रोजोन बनाता है, ठीक है, कार्बोनिल सिस्टम के साथ हाइड्रोजोन बनाता है, वो नाइट्रोजन एज अमोनिया बाहर निकल जाता है। तो आप देखिए हाइड्रोजोन में ये वाला नाइट्रोजन आपके नियर टू फिनाइल रिंग है और इस वाले ने आपका हाइड्रोजोन बनाया है, तो ये वाले जो नाइट्रोजन है वो एक्सपेल आउट हो गया है एज अमोनिया। तो इसी तरीके से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे भी देख सकते हैं कि आपका ये वाला पोर्शन क्या होगा, ये वाला नाइट्रोजन पेस लोन पेयर है और इस पे भी लोन पेयर है बट इसके डीलोकलाइज है, तो ये फटाफट से इसके साथ में क्या बना देगा, हाइड्रोजोन। जैसे ही हाइड्रोजोन बनाएगा तो क्या होगा, फिर से भाई सिग्मा ट्रॉपिक होगा, थ्री थ्री सिग्मा ट्रॉपिक होगा और आपका बन जाएगा ये। कैसे बना देख लेते हैं एक बार। अगर मैं इस पूरे पोर्शन को क्या बोल दूं, आर बोल देती हूँ, ठीक है, आर एन एच एन, ये बन जाएगा आपका इस तरीके से हाइड्रोजोन। ठीक है, ओके गाइस, हाइड्रोजोन बना। उसके बाद में, अच्छा यहाँ से आर नहीं लिख सकते हम इसे, मेरे को बेंजीन रिंग शो करनी पड़ेगी क्योंकि हमें सिग्मा ट्रॉपिक रिअरेंजमेंट भी दिखाना है। ठीक है, थ्री टू वन वन, अब एसिड की प्रेजेंस में क्या होगा, ये वाला जो डबल बॉन्ड है शिफ्ट हो जाएगा, तो यहाँ पे एनएच आ जाएगा। ठीक है, सिर्फ डबल बॉन्ड की प्रेजेंस, एसिड की प्रेजेंस में शिफ्टिंग हो रही है इस तरीके से, तो ये हो जाएगा आपका इस तरीके से, दिखाते हैं एन एच, ये पूरे डबल बॉन्ड दिखा देते हैं, बेंजीन रिंग है। ठीक है, अदरवाइज आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, ये हो जाएगा इस तरीके से, ये पहले डबल बॉन्ड यहाँ था, अभी डबल बॉन्ड मैं यहाँ शो कर दूंगा, थ्री टू वन, देखिए थ्री टू, गलत जगह लगा दिया है मैंने, एक मिनट मैं फिर से सही से, ठीक है गाइस, थ्री टू वन वन टू थ्री, थ्री थ्री सिग्मा ट्रॉपिक होगा मतलब थ्री थ्री ज्वाइन होंगे और ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से, तो क्या बन जाएगा आपका, ये वाला ग्रुप बन जाए, इसके बाद आपका वही मैकेनिज्म देखेंगे आप, ये वाली चीज ब्रेक हो जाएगी, फिर ये वाला नाइट्रोजन आपका अटैक करेगा यहाँ पर। ठीक है, ये तो ऑलरेडी थ्री से ज्वाइन हो चुका है, तो आपका क्या निकल जाएगा, अमोनिया निकल जाएगा और बन जाएगा ये कंपाउंड। ठीक है, इस तरीके से आप ये वाला ट्राई कर सकते हैं, ये वाला भी ट्राई कर सकते हैं, इसमें क्या होगा, फिर से भाई हाइड्रोजन बनेगा। अब देखिए ये वाला पोर्शन निकल जाना है, मैं यहाँ पे एक बार ट्रिक दिखा देती हूँ, ट्रिक कैसे कर सकते हैं इसको, ट्रिक से ये ऐसे बना, ये नाइट्रोजन, ठीक है, अब ये वाला पोर्शन है तो यहाँ से हाइड्रोजोन बनेगा और यहाँ पे एसिड की प्रेजेंस में डबल बॉन्ड की शिफ्टिंग हो जाएगी, तो बेसिकली ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन तो आपका इस नाइट्रोजन से अटैच हो जाएगा और ये वाला कार्बन आपके इस वाले कार्बन से अटैच हो जाएगा। तो मैं इसको नंबरिंग दे दूं, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, मतलब वन को नाइट्रोजन से अटैच करो। ठीक है, अच्छा कर दिया, ऐसे बनाओ, ये तो वन है, टू हमारा किससे होगा, बेंजीन वाले कार्बन से हो जाएगा, इस वाले कार्बन से, ये लो टू कर दिया, थ्री और फोर पे हमारा लगा हुआ है कुछ सब्सटीट्यूएंट एनएमई थ्री,
एंड फाइव एंड सिक्स, ठीक है बन गया। और यहाँ पे डबल बॉन्ड लगा दो, इंडोल है तो ठीक है बन गया डायरेक्टली। तो आप डायरेक्टली भी प्रोडक्ट लिख सकते हैं, बार बार आपको मैकेनिज्म पे जाने की जरूरत नहीं है। कंपैरेटिव एग्जामिनेशन से हमें बार बार मैकेनिज्म चेक नहीं करना होता, हम एक बार चेक करते हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं अपना, और फिर डायरेक्टली क्या लगाते हैं, ट्रिक लगाते हैं कैसे कर सकते हैं ठीक है। बिकॉज आपके पास इतना टाइम नहीं होता ना इतना स्पेस होता है वहां लिखने के लिए कि आप कंपैरेटिव एग्जामिनेशन पर फिर से मैकेनिज्म लिख सको। अच्छा देखिए इस बार उन्होंने क्या दिया हुआ है, किस तरीके से दिया हुआ है, एक सब्सटीट्यूटेड टाइप में एनिलीन दिया हुआ है, NaNO3HCl दिया हुआ है। यहां से आपको क्या मिलेगा, क्या मिलेगा आपको यहां से, HNO2, NaNO2 है ना, तो HCl के प्रेजेंस में क्या मिल जाएगा, HNO2 मिल जाएगा। तो हम देखते हैं कैसा हुआ ठीक है। बाद में उसका रिडक्शन किया हुआ है, ये क्या SnCl2 प्लस HCl रिडक्शन किया हुआ है, देखते हैं कैसे होता है। अच्छा क्या हुआ, पहले तो इस स्टेप में आपका एनिलीन था, डायजोटाइजेशन हो गया ठीक है गाइस, हो गया डायजोटाइजेशन हो गया। अच्छा डायजोटाइजेशन के साथ में फिर क्या हो गया आपका, उसी को आपने ठीक है क्या करा, आपका डायजोटाइजेशन ऐसे होता है ना, N2 प्लस NCl माइनस लिखते हैं ना ठीक है, उसी को आपने क्या करके दिखाया हुआ, एसिड के प्रेजेंस में हाइड्रोजन लगाए हुए रिड्यूस करके दिखाया हुआ है ठीक है। अब देखिए क्या हो रहा है, अब आपका ये कुछ काइंड ऑफ सिचुएशन आ गई है, हाइड्रोजोन जैसी, हाइड्रोजोन जैसी सिचुएशन है ये बिल्कुल ही बिल्कुल। मतलब उन्होंने डायरेक्टली हाइड्राजीन और एल्डिहाइड कीटोन को यूज करने की जगह क्या कर दिया उन्होंने इस बार, क्या कर दिया उन्होंने इस बार कि एक अलग तरीके से हाइड्रोजोन लाइक फॉर्म आपको दे दिए कैसे बना सकते हैं ठीक है। अब देखिए क्या होता है, अब ये क्या एसिटल फॉर्म है, प्रोटेक्टेड फॉर्म है, आपकी किसकी प्रोटेक्टेड फॉर्म है, आपकी किसी एल्डिहाइड सिस्टम की प्रोटेक्टेड फॉर्म है। अच्छा अब देखो क्या होगा, अब क्या करेंगे यहां से ये वाला जो है अटैच होगा यहाँ पे, इस पे जाके अटैक करेगा और आपका क्या बन जाएगा, एक प्रॉपर टाइप का हाइड्रा जोन बन जाएगा, ये बन गया आपका प्रॉपर हाइड्रा पॉलीफॉस्फोरिक एसिड, PPAs पॉलीफॉस्फोरिक एसिड ठीक है। तो ये क्या बन गया आपका प्रॉपर हाइड्रोजोन बन गया ठीक है गाइस, ये आपका प्रोटेक्टेड फॉर्म है, प्रोटेक्टेड फॉर्म ऑफ इसका CO का ठीक है, ये एसिड के प्रेजेंस में ओपन हो जाएगा CO बन जाएगा और फिर से आपको क्या दे देगा, हाइड्रोजोन दे देगा ठीक है। अच्छा अब तो ये मिल गया आपको हाइड्रोजोन, अब बस क्या होना है, रिंग क्लोजर हो जाना है। देखिए ये वाला बॉन्ड इससे ज्वाइन कर दीजिए और ये वाला इससे कर दीजिए और ये वाला नाइट्रोजन एज निकल जाएगा किसके फॉर्म में, NH3 के फॉर्म में, तो निकल गया। आप देख सकते हैं कि नंबरिंग करोगे तो 1 2 3 4, तो आपका जो 2 वाला पोर्शन है यहाँ से अटैच हुआ, 1 नाइट्रोजन से हुआ ठीक है, 1 2 3 4 ठीक है। तो इस तरीके से आपने अपना कंपाउंड बना दिया ठीक है गाइस। अच्छा बाद में आपने इसमें और सब्स्टिट्यूएंट्स डाले, रिएजेंट्स डाले, जैसे कि ना आपका मिथाइलामीन डाल दिया, तो आपका ये वाला जो पोर्शन है ये वाला ब्रेक होके यहाँ से निकल गया, आपका मिथाइलामीन आ गया ठीक है, और कुछ नहीं किया हुआ, ये किया हुआ है ठीक है। और यहाँ पे ये CN था, ये CN को सब्सटीट्यूट करने के लिए आपने ये यूज कर लिया इस तरीके से। मतलब हम इनके स्टेप्स में जाएंगे, हमारा काम तो यहाँ तक था फिशर इंडोल बनाने का, आगे वाला स्टेप तो उन्होंने एक्स्ट्रा दिया हुआ है तो वो हमें नहीं देखना है, अभी फिशर इंडोल बनाने का था, ये बन गया हमारे फिशर इंडोल ठीक है गाइस। तो ये अब एक एग्जांपल और देख लेते हैं हम कैसे से डायरेक्टली कर सकते हैं। देखिए हम जैसे डायरेक्टली करने की कोशिश करते हैं, ये कार्बन 1 2 3 4 5 6 ठीक है, 6 कार्बन से आपको पता है कि जो नाइट्रोजन डायरेक्टली बेंजीन से अटैच्ड है उस नाइट्रोजन को हमें इंडोल में रखना है, तो ये वाली चली जाएगी, ये बाहर जाएगा। इस नाइट्रोजन को हमें किससे अटैच करना है, कार्बन नंबर 1 से ठीक है, और कार्बन नंबर 2 किससे अटैच होगा, इस वाले कार्बन जस्ट एडजेसेंट जो नाइट्रोजन से लगा हुआ है हाइड्रोजन के, उस वाले से करना है। तो ये कैसे हो जाएगा, इस तरीके से नाइट्रोजन यहाँ पे 6 मेंबर रिंग बना दीजिए ठीक है, ये रहा डबल बॉन्ड, ये रहा आपका इंडोल ठीक है, ये क्या बन गया, इस टाइप से बन गया आपका ठीक है, समझ में आया। ये करते हैं हम डायरेक्टली कर सकते हैं इसे, आपको बार बार मैकेनिज्म में जाने की जरूरत
नहीं है। और अगर आपको मैकेनिज्म देखना है, सीखना है, तो एक बार सीखिए, बार बार आप उसे प्रैक्टिस के टाइम पे बार बार लगाइए, प्रैक्टिस को करते समय बार बार लगाइए। लेकिन जब आप क्वेश्चन सॉल्व करने बैठ रहे हैं, सीरीज सॉल्व कर रहे हैं या फिर टेस्ट सीरीज सॉल्व कर रहे हैं, तो उसमें ट्रिक्स लगाने की कोशिश करिए, जिससे कि थोड़ा सा जल्दी हो सके। ठीक है गाइस, तो ये था हमारा ऑल अबाउट फिशर इंडोल सिंथेसिस। बाकी के टाइप के नेम रिएक्शन जो भी आपके आते हैं हेटरोसाइक्लिक में, वो हम अपनी कल की क्लास में देखेंगे। नेम रिएक्शंस इन हेटरोसाइक्लिक कंपाउंड्स के बारे में हम, बाकी के नेम रिएक्शन जो भी बचे हुए, वो हम कल देखने वाले हैं। सो डाउनलोड आर बायजूस एग्जाम प्रेप फ्रॉम द गूगल प्ले स्टोर एंड स्टडी विद अस एंड प्रिपेयर विद अस एट योर कंफर्ट जोन। थैंक यू गाइस, मिलते हैं कल की क्लास में। कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ओके।